एक छोटा सा गरीब पिल्ला रोज रेलवे स्टेशन पर झाड़ू लगाता था। उसका पेट अक्सर खाली रहता, लेकिन उसका दिल बहुत बड़ा था। एक दिन झाड़ू लगाते लगाते उसे जमीन पर एक पुरानी किताब मिली। वो झाड़ू छोड़कर वहीं बैठ गया और किताब पढ़ने लगा। तभी एक आदमी आया, उसे लात मारकर वहां से भगा दिया। ये पढ़ाई तेरे लिए नहीं है। पिल्ला आंखों में आंसू लेकर वहां से चला गया। सीधे खेतों में पहुंचा, सब्जियां तोड़ी, हाथों में छाले, पैरों में दर्द, पर हौसला जिंदा रहा। ये कहानी अगर दिल को छू रही हो तो अभी लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। फिर वो सब्जियां बाजार में बेचने गया। आज उसकी सारी सब्जियां बिक गईं। जो पैसे मिले उनसे उसने किताबें खरीदी और गरीब बच्चों में बांट दी।